गुड मॉर्निंग दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम आपको 6283 एम्पलीफायर को रिपेयरिंग करके दिखाएंगे। ये देखिए, ये हमारा 6283 का एम्पलीफायर है। ये हमारा सिंगल एसी का एम्पलीफायर है। तो चलिए इसे चेक करते हैं, देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए इसे एसी सप्लाई देते हैं। चलिए इसे ऑन करते हैं। ये देखिए, हमारे इस किट में लाइट आ गया है। अभी हमारा इसमें ब्लूटूथ मोड में है। तो चलिए इसे FM मोड में करते हैं। ये देखिए, अभी हमारा FM मोड में आ गया है। तो वॉल्यूम देते हैं। ये देखिए, इसमें मेरा फुल वॉल्यूम किया हुआ है, मगर हमारे स्पीकर से साउंड नहीं आ रहा है। चलिए इसका ओपन डाउन स्विच को करके देखते हैं, नीचे ऊपर करके देखते हैं। इसमें हमारा ओपन डाउन स्विच नहीं लगा हुआ है, ये डायरेक्ट है। तो इसमें हमारा साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए इसे खोलते हैं और चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है, किसके चलते इसमें हमारा साउंड नहीं आ रहा है। तो पहले इसे हम खोल लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। इसे हमने खोल लिया है। ये देखिए, इस जगह पर एक हमारा साउंड IC लगा हुआ है 6283 का, और यहाँ पर एक IC है 7805 का, जिसमें से 5 वोल्ट निकलता है हमारी स्पीकर किट के लिए। और यहाँ पर एक ट्रांसफार्मर लगा हुआ है 012 का। और ये देखिए, इसका IC का सभी प्रिंट उखड़ गया है, ये देखिए। और इसमें हमारा ये सब वायर का कनेक्शन टूटा हुआ है, ये देखिए वॉल्यूम का। तो इस सब को हम आपको कनेक्शन करके दिखाएंगे, और इसमें हम इस IC में जम्पर जोड़ेंगे। तो चलिए आपको इसका कनेक्शन करके दिखाते हैं। तो सबसे पहले इस सब प्रिंट को थोड़ा थोड़ा से इस तरह साइड से खुरोचते हैं और इस जगह पर जम्पर जोड़ते हैं। तो पहले से जोड़ लेते हैं, तो उसके बाद हम आपको इसका कनेक्शन करके दिखाएंगे वॉल्यूम का। तो पहले से कर लेते हैं। तो इसमें हमने IC को अच्छी तरह से इस तरह से सोल्डिंग कर लिया है, ये देखिए। तो चलिए आपको वॉल्यूम का कनेक्शन करके दिखाते हैं। तो ये वाला वायर हमारा इस वॉल्यूम से जुड़ा हुआ है, इस जगह से। तो ये वाला पॉइंट हमारा ग्राउंड का है, तो इससे हम इस जगह पर सोल्डिंग करेंगे। तो चलिए इस जगह पर सोल्डिंग करते हैं, और किट से एक जगह से ग्राउंड को इस जगह पर जोड़ देते हैं। तो चलिए इसे कर लेते हैं। पहले इसमें हमने वॉल्यूम का कनेक्शन कर लिया है ग्राउंड का, इस जगह पर से इस जगह तक, ये देखिए। तो ये वाला पॉइंट को इस जगह पर सोल्डिंग करते हैं, इस रेजिस्टेंस को और ये छोटा सा फ्यूल वाला को इस जगह से और इस जगह पर, दोनों वायर को मतलब दोनों पॉइंट को एक साथ इस तरह से सोल्डिंग करते हैं। तो पहले इसे करते हैं। पहले इसमें हमने वॉल्यूम के बीच वाले पॉइंट पर, दोनों पॉइंट पर सोल्डिंग कर लिया है, ये देखिए। तो ये वाला वायर को आपको सोल्डिंग करके दिखाते हैं। तो ये हमारे USB किट से दोनों पॉइंट निकला हुआ है। तो ये हम इस जगह पर सोल्डिंग करेंगे, इस जगह पर। तो इसे इस जगह पर सोल्डिंग करते हैं। और एक ये वाला पॉइंट बच रहा है हमारा बीच वाला वॉल्यूम का, ये वाला पॉइंट, इसे हम इस जगह पर जोड़ेंगे। इस जगह पर हमारा एक रेजिस्टेंस दिया हुआ है, इस जगह से हमारा साउंड निकलता है। तो इसे हम इस जगह से इस जगह तक सोल्डिंग कर लेंगे, और उसके बाद हम आपको बॉक्स से बचा के दिखाएंगे। तो इस जगह पर सोल्डिंग करते हैं। पहले इसमें हमने इस वायर को सोल्डिंग कर लिया है, और इस जगह से एक वायर को सोल्डिंग कर दिए हैं। तो चलिए आपको चेक करके दिखाते हैं। तो चलिए इसमें बॉक्स को जोड़ते हैं। इसमें हमने बॉक्स का कनेक्शन कर लिया है। तो चलिए इसे ऐसी सप्लाई देते हैं। ये देखिए, इसमें हमारे स्पीकर में लाइट आ गया है और साउंड भी आ रहा है, ये देखिए। चलिए इसमें पेन ड्राइव को लगाते हैं। ये देखिए, इसमें हमारा पेन ड्राइव चालू हो गया है, ये देखिए इसमें साउंड आ रहा है। ये देखिए, अभी इसमें से हमारा साउंड भी आ रहा है। आप इस तरह का प्रॉब्लम को बहुत आसान तरीके से ठीक कर सकते हैं, और इस सब को कनेक्शन आप बहुत आसान तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए स्पीकर का कनेक्शन कर देते हैं और इसे सेट कर देते हैं।